खेत में गाजर खाना है। कहाँ चले तेरे को लेके सुबह सुबह? आ जा यहाँ से अपने बाहर बाहर। पापा अकेले क्या क्या खा रहे हैं, मुझे भगा दिया यहाँ पे। चलो यहाँ से मैं चलता हूँ, जल्दी से यहाँ से भाग जाता हूँ। तेरी मम्मी नहीं है तो मुझे कोई पूछता भी नहीं है, दादी है तो अपने में ही लगी रहती है। दादी जल्दी से जा बेटा, कुछ काम कर ले, नहीं तो तेरा पापा आएगा तो मारेगा। दादी भी मुझे समझती नहीं है, दादी भी प्यार नहीं करती, मुझे भगा देती है काम करने। मुझे समझता नहीं है, दादी भी ऐसे ही है, पापा भी ऐसे ही भगा देता है। आप लोग मेरी वीडियो को लाइक करके सब्सक्राइब कर